સુરતમાં વરાછા પોલીસે દેશી હાથ બનાવટની પિસ્તોલ તથા જીવતા કારતૂસ સાથે એક આરોપીને ઝડપી પાડ્યો છે મળતી માહિતી મુજબ વરાછા પોલીસે બાતમીના આધારે એકે રોડ ફૂલ માર્કેટ પાસે વોચ ગોઠવી હતી જ્યાં લાલજી ઉર્ફે લાલો પરમાર નામની વ્યક્તિ પાસેથી એક પિસ્તોલ તેમજ જીવતા કારતૂસ મળી આવ્યા છે આરોપી રત્ન કલાકાર તરીકે કામ કરે છે તેમજ મોજશોખ માટે પિસ્તોલ રાખી હોવાનું સામે આવ્યું છે હાલ પોલીસે પિસ્તોલ જીવતા કારતૂસ મળી દસ હજાર ની મતા કબજે કરી આગળની કાર્યવાહી હાથ ધરી છે कल वराछा पुलिस स्टेशन के विस्तार में होली और दुलेटी के उपलक्ष्य में हमने एक कॉम्बिंग और इंटेलिजेंस कलेक्शन का अभियान रखा था जिसमें हमें एक बात में मिली कि एक आदमी जिसका नाम लालजी भाई उर्फे लालू है उसके पास देसी बनावट का देसी हाथ के बनावट का पिस्तौल है तो इसके लिए हमने टीम बनाई और पी गोजिया पी परमार हेड कांस्टेबल विजय सिंह जिग्नेश भाई और संजय भाई ने परफेक्ट बात में लाके हमें पता चला कि एके रोड मार्केट ब्रिज के सामने एक झोपड़पट्टी है वहाँ पे ये आदमी इसके पास एक डिस्ट्रिक्ट बनावट की पिस्तौल है और लाइव राउंड्स हैं तो वहाँ पे जब हम गए तो हमें ये आ, ये पिस्तौल बरामद हुआ और तीन लाइव राउंड्स बरामद हुए इसके लिए हमने आरोपी की अटक की और हम उन्होंने आर्म्स एक्ट के तहत एक केस रजिस्टर किया और आगे की कार्रवाई हम कर रहे हैं, तो आगे भी है? हैं। नहीं अभी फिलहाल हम उसका गुनाह इतिहास हम सोध रहे हैं लेकिन अभी तक हमें कोई गुनाहित इतिहास नहीं मिला है दूसरे जिलों में भी हम तपास कर रहे हैं कि इसका पहले भी कहीं इन्वॉल्वमेंट था कि नहीं था